रवि एक छोटे से गांव में रहने वाला किसान था। उसकी फसल लगातार 2 साल से खराब हो रही थी। कर्ज और गरीबी ने उसे निराश कर दिया था। एक दिन उसने हार मान ली और सोचा कि अब आगे कुछ नहीं बचा। उसी समय गांव के बुजुर्ग महेश चाचा ने उससे कहा, रवि, जब धरती सूख जाती है तब हम बारिश की उम्मीद नहीं छोड़ते। हर कठिनाई के बाद एक नई शुरुआत होती है। रवि को यह बात दिल से छू गई। उसने हार मानने के बजाय अपने खेत में नए तरीके से काम करने का निर्णय लिया। वह नई तकनीकों का इस्तेमाल करने लगा और मेहनत से जुट गया। धीरे धीरे उसकी फसल फिर से हरी भरी होने लगी। कुछ ही महीनों में उसने एक शानदार फसल तैयार की। रवि ने सीखा कि हार मान लेना कभी हल नहीं होता। असफलताएं हमें मजबूत बनाने के लिए होती हैं और हर मुश्किल के बाद एक नई शुरुआत होती है।